हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आदित्य राज। मैं आशा करता हूं कि आपने मेरा सारा वीडियो तो देखा है, जो कुछ फनी वीडियो, कुछ अनबॉक्सिंग और एक एक्सपेरिमेंट है। आज मैं एक और अनबॉक्सिंग वीडियो डाल रहा हूं। ये है फ्लेयर का राइट मोड किट। ये फ्लेयर कंपनी का है। ये मुझे 250 रुपीज में मिला है। और आइए अब हम इसके पीछे देखते हैं। देखिए, इसमें टोटल 18 आइटम्स दिए हुए हैं। यहाँ इसके बारकोड दिया हुआ है। आप चाहें तो इसको स्कैन करके इसके बारे में पूरे डिटेल भी पढ़ सकते हैं। अब आप इसके आगे देखिए, इसमें बहुत सारी चीजें हैं। आइए अब हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। फ्रेंड्स, इसको खोलने पर ये कुछ ऐसा दिखेगा। फ्रेंड्स, अब आप लोग देखिए, इसमें सबसे पहले हमें मिला है एक फ्लेयर का डस्ट फ्री इरेजर। ये है फ्लेयर का पेन। ये है फ्लेयर का राइटोमीटर पेन, जो बहुत कॉस्टली आता है। ये है फ्लेयर का राइटोमीटर जेल पेन। ये सारे पेन बहुत कॉस्टली आते हैं। ये है फ्लेयर का जेल पेन, और ये है फ्लेयर का जेल पेन ब्लैक में। ये आप जो चारों पेन देख रहे हैं, सारे चारों पांचों पेन बहुत कॉस्टली है, और ये भी मेरे ख्याल से इरेजर भी बहुत कॉस्टली है। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं तो हमें मिला है एक स्केल, वो भी फ्लेयर का। ये बहुत फ्लेक्सिबल है, आप देख सकते हैं। और आगे हमें मिला है व्हाइट बोर्ड मार्कर फ्लेयर का, जो बहुत अच्छा है। देखिए, अगर हम इसको चलाएं, अब देखिए, आप देख सकते हैं कि मैंने इसे हाथ से ही मिटा दिया। ये बहुत अच्छी कंपनी का है, जो कि ये फ्लेयर का है। ये बहुत अच्छा है। इसके में मुझे मिला है, बहुत अच्छा है ये। अब हम आगे बढ़ते हैं तो ये है एक 0.7 का पेंसिल, वो भी फ्लेयर का। ये जो आप मार्कर भी देख रहे हैं, ये भी फ्लेयर का था। अब आगे बढ़ते हैं तो ये हमें ग्रे कलर का 0.5 का फ्लेयर का पेंसिल मिला है। ये है फ्लेयर का परमानेंट मार्कर। देख सकते हैं कि ये भी फ्लेयर का है, यानी कि इसमें सारे के सारे आइटम फ्लेयर के हैं, जो कि फ्लेयर तो बहुत अच्छी कंपनी पहले से है ही। ये है फ्लेयर का वाइट बोर्ड। मैंने इसे पहले भी यूज कर चुका हूँ। ये बहुत अच्छा से काम करता है। अगर आप चाहें तो इस किट को खरीद भी सकते हैं, ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। यहाँ मुझे फ्लेयर के 2 ग्लिटर जेल मिले हैं। एक गोल्डन ग्लिटर मिला है और एक सिल्वर ग्लिटर मिला है। ये देख लीजिए, आप दोनों ही एकदम फिल हैं और दोनों फ्लेयर के हैं। और ये मुझे मिला है फ्लेयर का बड़ा सा हाइलाइटर, जो बहुत कॉस्टली, आप जानते भी ये थोड़ा महंगा आता है। अब आगे बढ़ने पर हमें पेंसिल की लीड्स मिली है। ये आपको ये है 0.5 की पेंसिल की लीड, और ये है 0.7 पेंसिल की लीड। आगे बढ़ने पर ये है फ्लेयर की डायरी, जो सबसे लास्ट आप देख सकते हैं। इसके अंदर का पेज भी आप देख सकते हैं। इसका पेज बहुत बढ़िया है। थैंक यू फ्रेंड्स। आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन टिपना मत भूलिए। और सब्सक्राइब बटन जो है उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा अगर आप बेल आइकन को क्लिक कर देंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय, टाटा। अब हम लोग मिलेंगे अपने अगले वीडियो में।